Good morning, kids. How are you all? I hope you are fine and staying safe at your homes. So, in the last video, we have started the chapter number 12, My Habits and My Health. So, in today's class, we will go further in this chapter. So, before starting our today's class, let's revise the previous things. Okay. So, in the previous class, we have learned about some good habits, good eating habits, right? So, what are the good eating habits? The first one is we should wash our hands before and after eating anything. Okay. The second one was we should chew the food properly so that we can digest it easily, right? The third one was we should always eat fresh and healthy food, right? And the next is, we should eat our food in clean utensils, clean plates and clean utensils, right? And the next one was, we should wash the fruits and vegetables before eating, right? So, these are some healthy eating habits that helps us to keep us fit and healthy. Now, in today's class, we are going to learn something new. Are you all excited? Yes. So, in today's class, we are going to learn the clean habits. How can we clean ourselves? और अगर हम clean रहेंगे तो हम healthy रहेंगे, right? तो हम जो क्या कर रहे थे? How do we keep fit and healthy? उसमें हमने first part क्या पढ़ा था? Eat good healthy things, right? Eating healthy things. Healthy food, right? और उसी का second part है keep clean. That is on page number 37 in your book. Okay? So, take out page number 37 in your book. As we have done page number 35. How do we keep fit and healthy? तो इसी के अंदर क्या था? Eat healthy food. इसी के अंदर हमारा क्या आता है? Eat healthy food. अब इसी के अंदर जो आता है हमारा वो आता है keep clean. Keep clean मतलब साफ सुथरा रहना, ठीक है? हमें अपने आप को फिट और हेल्दी रखने के लिए जरूरी है एक तो अच्छा खाना खाना, अच्छे तरीके से उस खाने को खाना और अपने आप को क्लीन रखना. तो ये सब क्या है? हमारे लिए हेल्पफुल है हमको हेल्दी और फिट बनाने में. तो आप जैसे डेली अपने आप को क्लीन रखते हो उसमें क्या-क्या चीजें आती है? टुडे वी आर गोइंग टू लर्न रीड अबाउट दोस थिंग्स and I'll elaborate those things, okay? Now, so keep clean. Clean रखने में क्या-क्या आता है? Clean मतलब साफ सुथरा रखना. तो आप अपने आप को कैसे साफ सुथरा रखते हो? आप क्या करते हो? Daily अपने mouth wash करते हो, brush करते हो अपने teeth, right? Teeth को brush करते हो, right? और क्या करते हो? अपने clothes को आपकी mama wash करती है ना? आपकी clothes को mama wash करती है, right? Bath you also always take bath, right? In the morning, first of all you take a bath, right? And kya karte ho aap? Hand wash karte ho, right? So these things come under the habits of keeping clean yourself. ठीक है? तो ये सब क्या आती है? अपने आपको clean रखने की habits में आती है. So now starts today's class. First of all, we will read this page. Okay? So to be healthy, we must keep our bodies clean. हमें healthy रहने के लिए सबसे पहले तो क्या खाना है? Healthy food खाना है. Secondly, हमको क्या करना है? अपने आप को clean रखना है, right? तो हमें सबसे पहले एक तो healthy food खाओगे आप और दूसरे क्या करोगे? अपने आप को clean रखोगे, right? तो हमें अपने आप को fit और healthy रखने के लिए दूसरी चीज क्या करनी है? अपने आप को clean रखना है, अपनी body को clean रखना है, right? Now, during the day we work and play. दिन के समय, during the day means दिन के समय में क्या करते हो आप? Work करते हो और खेलते हो, right? Work क्या करते हो आप? School आते हो, school में पढ़ाई करते हो, right? Work करते हो, homework करते हो, फिर घर जाके, फिर उसके बाद खेलने जाते हो. तो ये सब काम आप जो करते हो वो दिन में करते हो ना? It means during the day आप क्या करते हो? Work करते हो and play करते हो, right? Our bodies get dirty while working and playing.
हमारी जो बॉडी होती है वो क्या हो जाती है, डर्टी हो जाती है। मतलब डर्टी मीन्स गंदी हो जाती है। गंदी हो जाती है कैसे, जब आप कुछ काम करते हो या फिर जब आप खेलने जाते हो तो आपकी बॉडी जो है वो डर्टी हो जाती है, और साथ साथ आपके जो क्लोथ्स होते हैं वो भी डर्टी हो जाते हैं, राइट। आप जैसे स्कूल में आते हो, अभी आप क्या कर रहे थे, डांस कर रहे थे ना, रोज सुबह आके एनुअल डे के प्रिपरेशन कर रहे थे, तो आपको स्वेटिंग हो रहा था, राइट। और आप क्या कर रहे थे, स्टेप्स कर रहे थे तो जमीन पे भी, जमीन को टच कर रहे थे ना, तो उससे क्या हो रहा था कि आपकी जो क्लोथ्स थे वो भी डर्टी हो रहे थे, आप खुद भी डर्टी हो रहे थे, राइट। तो आपने क्या किया उस टाइम, डांस किया, तो आपने मतलब कुछ वर्क किया। और जब आप ग्राउंड में प्ले करने जाते हो तो जो सैंड है वो आपकी सॉइल जो है वो आपकी क्या लग जाती है, अपने आपके उसमें क्लोथ्स में लग जाती है ना। तो ये सब चीजें क्या करती है, आप जब वर्क करते हो या जब प्ले करते हो तो आपकी बॉडी को डर्टी बना देती है, राइट। नाउ जर्म्स लाइक टू लिव इन डर्ट। जैसे कि आपको स्कूल में रहना पसंद है, स्कूल में पढ़ाई करना पसंद है, घर में रहना पसंद है, घर में और भी चीजें करना पसंद है, वैसे जो जर्म्स होते हैं ना उनको कहाँ रहना पसंद है, डर्ट में। कहाँ रहना पसंद है, डर्ट में, मतलब गंदगी में। जो भी जर्म्स होते हैं ना इधर उधर के, वो उन सबको किस चीज में रहना पसंद है, डर्ट के अंदर, ठीक है, उनको गंदगी में रहना पसंद है। तो अगर आपके अंदर गंदगी होगी तो आपके अंदर भी तो जर्म्स रहने लग जाएंगे ना, आपकी डर्ट के अंदर जर्म्स रहने लग जाएंगे। आपके अंदर क्या रहती है, डर्ट, और डर्ट के अंदर कौन रहता है, जर्म्स रहते हैं, राइट। Now, they make us ill. वो हमें क्या बना देते हैं, ill. Ill means बीमार. वो हमें क्या बनाते हैं, बीमार। जो germs dirt के अंदर रहते हैं, dirt और germs मिलके हमको क्या बनाते हैं, बीमार बना देते हैं, बीमार कर देते हैं, okay? Now, we need to get rid of these germs every day. Get rid of means छुटकारा पाना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें डेली कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा ना जिससे हमें इन जर्म्स और डर्ट से छुटकारा मिल जाए, राइट। टू गेट रिड ऑफ मींस जर्म से छुटकारा पाना, ओके। नाउ एंड फॉर दिस वी शुड फॉलो सम गुड हैबिट्स। तो ये सब करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, कुछ गुड हैबिट्स जो है वो हमको डेली फॉलो करनी पड़ेंगी, ठीक है। कुछ गुड हैबिट्स हमको रोज डेली करनी पड़ेंगी, ओके। नाउ हेल्दी हैबिट्स, नाउ वी आर गोइंग टू लर्न सम हेल्दी हैबिट्स। कीप क्लीन में क्या आता है और हेल्दी हैबिट्स में क्या आता है, नाउ वी आर गोइंग टू लर्न। कीप क्लीन मीन्स हमें जो है जर्म से और डर्ट से छुटकारा पाएंगे जब हम, तो ही हम क्लीन रह पाएंगे, राइट। लाइक हम अपने वॉश को क्लीन करेंगे, माउथ को क्लीन करेंगे, बात करेंगे डेली, तो हम क्या करेंगे, अपने आप को क्लीन रख सकते हैं, राइट। जर्म से छुटकारा पाना, गेट रिड ऑफ जर्म्स and dirt is called keeping clean ourselves. Okay, now we will learn about healthy habits. Okay, now as you can see this page, four pictures are already given in the book, right? So first picture, what is showing, that a girl is brushing her teeth, right? Now brush your teeth in the morning. Teeth, आपको मैंने एक दिन बताया था ना, जब हमारे स्कूल में डेंटल चेकअप के लिए आए थे तो वो आपके टीथ चेक कर रहे थे, राइट कर रहे थे ना, और वो आपको क्या बोल रहे थे, ब्रश करते हो, ऐसे पूछ रहे थे ना आपसे कि आप डेली ब्रश करते हो कि नहीं करते हो, तो आपने क्या बोलता, हाँ। तो इट मीन्स यू आर फॉलोइंग अ गुड हैबिट, आप रोज ब्रश करते हो, इट मीन्स यू आर फॉलोइंग अ गुड हैबिट, आप अपने टीथ में से जर्म्स को और डर्ट को बाहर निकालते हो, ठीक है। तो बेटा वन टीथ को हम बोलते हैं, जैसे देखो मैंने यहाँ पे एक दांत ड्रॉ किया, तो हम इसको बोलते हैं टूथ, क्या बोलते हैं, टूथ। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट मैनी टूथ, दे आर कॉल्ड टीथ, ठीक है। तो इट्स अ टूथ, और जो हमारे माउथ में बहुत सारे दांत है इनको हम बोलते हैं टीथ, इनको हम क्या बोलते हैं, टीथ बोलते हैं, ओके। सो हमें क्या करना है, ब्रश योर टीथ इन द मॉर्निंग। अब आप अपने टूथ को तो ब्रश नहीं कर पाओगे, क्या करना पड़ेगा फिर आपको, एक एक टूथ जो आपको निकालना पड़ेगा, राइट। तो आपके मुंह में ऑलरेडी फिक्स्ड है सारे, तो दे आर टीथ। तो हमें क्या करना है, अपने टीथ में से रोज क्या करना है, जर्म्स और डर्ट को बाहर निकालने के लिए उनको ब्रश करना है अच्छे से, ठीक है। रोज आपको 5 to 10 मिनट्स क्या करना है, आपको
ब्रश करना है डेली. ओके नाउ एंड बिफोर गोइंग टू बेड, जब आप सुबह उठोगे तब भी आपको ब्रश करना है, ताकि जो पूरे रात में आपके मुंह में जितने भी जर्म्स हुए उनको निकालने के लिए आपको क्या करना है, सुबह उठने से पहले ब्रश करना है. और जब आप सोने से पहले बेड पे जाओगे तब भी आपको ब्रश करना है. क्यों? क्योंकि आपने जो दिन में जो इतना सारा कुछ खाया है और वो सब जो है आपके टीथ में अटक गया होगा, तो उसको निकालने के लिए भी आपको क्या करना है, ब्रश करना है. ओके नाउ कम टू द नेक्स्ट पिक्चर. एज यू कैन सी ये गर्ल क्या कर रही है, अपने माउथ में उसने क्या लिया है, वाटर लिया है और उसको बाहर निकाल रही है. इसको हम बोलते हैं रिंस करना, खुला करना बोलते हो ना आप जिसको, इसको हम बोलते हैं रिंस करना. रिंस योर माउथ, जब आप ब्रश कर लेते हो तो आप क्या करते हो, अपने माउथ को रिंस करते हो ना, ताकि जो टूथपेस्ट है वो बाहर आ सके, राइट. वो जो टूथपेस्ट है हमारे दांतों में फंसे ना, राइट. तो क्या करते हैं, हम रिंस करते हैं, वी रिंस आर माउथ, माउथ को हम रिंस करते हैं, राइट. तो इसमें बोल रहा है रिंस योर माउथ आफ्टर ईच मील. आपको क्या करना है, कुछ भी खाओगे ना आप, कुछ भी खाओगे तो आपको क्या करना है, अपने माउथ को रिंस करना है, मतलब अपने माउथ को धोना है वाटर से. ऐसा क्यों करना है, ताकि जो भी बैक्टीरिया जो भी जर्म्स आपके मुंह में हैं वो सब बाहर आ जाए, और जो भी खाना बचा हुआ है ना वो भी बाहर आ जाए. तो इसलिए आपको क्या करना है, रिंस करना है. किसको रिंस करना है, आपके खुद के माउथ को रिंस करना है. ओके नाउ कम टू द नेक्स्ट, दैट इज द नेक्स्ट पिक्चर. ओके use soap to wash your hand. What you have to do is you have to use soap to wash your hands. But nowadays we are using the hand rub. हम hand rub use करते हैं ना अपने hand को wash करने के लिए. ऐसा हम क्यों करते हैं, क्योंकि क्या होता है, जो हम soap लेते हैं उससे जो हम hand wash करते हैं, फिर उसके बाद कोई और उसको touch करता है, फिर कोई और touch करता है, right? तो hand washes आने लग गए ना, तो हम उससे hand wash करते हैं अब. तो हमें सोप से या फिर हैंड वॉश से अपने जो भी हैंड्स हैं उनको टाइमली वॉश करते रहना है, ठीक है. नाउ कम टू द नेक्स्ट पिक्चर. ऑलवेज कैरी अ हैंकरचीफ और अ नैपकिन विद यू. व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू ऑलवेज कैरी अ नैपकिन. नैपकिन क्या होता है, इट्स लाइक अ टिश्यू पेपर. ओके ओके. और हैंकरचीफ क्या होता है, दैट यू कॉल हैंकी. तो आपको क्या करना है, हमेशा अपने साथ एक हैंकी रखना है और या फिर एक टिश्यू पेपर काइंड ऑफ कुछ रखना है, ताकि आप कुछ भी स्नीज करो तो उसके जो सारी जर्म्स है वो आपके हैंकी में आ जाए या फिर टिश्यू पेपर में आ जाए, ठीक है. वो इधर उधर ना फैले, किसी और चीज में ना रह जाए. तो उसमें भी जर्म्स होते हैं ना, तो उसके लिए भी हमको, उससे प्रोटेक्ट रहने के लिए भी क्या करना है, हमको एक हैंकी रखना है या फिर कोई टिश्यू पेपर रखना है. ओके नाउ कम टू द नेक्स्ट पिक्चर, दैट इज wear clean cloth and clean socks every day. What you have to do is you have to always wear clean clothes and clean socks. क्योंकि आपके socks में से smell आने लग जाती है, अगर आप 2 or 3 days उसी कपड़ों उन्हीं कपड़ों को पहनते रहोगे, उन्हीं को wear करते रहोगे, तो क्या होगा, उसमें से smell आने लग जाएगी, means उसमें dirt आ जाएगा और उसमें क्या होंगे, germs अपना घर बना लेंगे. तो हमें उससे भी प्रोटेक्टेड रहने के लिए क्या करना है, वी शुड वॉश आर क्लोथ्स डेली एंड वी शुड चेंज आर क्लोथ्स डेली. ओके सो यहाँ पे हमने क्या पढ़ा, हाउ वी कैन क्लीन कीप क्लीन आर सेल्फ, ठीक है. अब मैं आपको कुछ और चीजें बताती हूँ दैट आर कंपल्सरी नाउ डेज. एज यू नो ना कि हमारे हमारे इंडिया में कोविड जो है उसने वो बहुत ज्यादा स्प्रेड हो रहा है, राइट. तो उससे भी हमें बचना पड़ेगा, क्योंकि वो भी हमें अनहेल्दी बना रहा है, राइट. तो उसके लिए हमको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू वियर अ मास्क, बिकॉज नाउअडेज एवरीवन इज वियरिंग अ मास्क, राइट. तो अभी हमें क्या करना है, हम कहीं भी जाएंगे तो हमको क्या करना है, मास्क को वियर करके रखना है, राइट. सो वी शुड वियर अ मास्क डेली, ठीक है. और आपको जो भी आप मास्क वियर करोगे, इट शुड बी ऑफ कॉटन, ठीक है, कॉटन का होना चाहिए. एंड आपको मास्क को चेंज करना है, ठीक है, डेली आपको न्यू मास्क वेयर करना है, ठीक है. या फिर आप सर्जिकल मास्क भी ले सकते हैं, जो ब्लू कलर का होता है ना, उसको हम सर्जिकल मास्क कहते हैं, ठीक है. या तो आप उसको यूज करो, या फिर आप कॉटन मास्क लो और उसको वॉश करो, ठीक है. वॉश करके आप उसको दोबारा यूज कर सकते हो, बट यू कांट यूज द सर्जिकल मास्क. ओके नाउ
यूज हैंड सैनिटाइजर। आप क्या करते हो, अभी आपको जैसे ठंड है ना, तो आप हैंड सैनिटाइजर यूज करो, बार बार हैंड वॉश नहीं करो। अभी आप छोटे हो ना, तो आपको ठंड लग जाएगी, तो आपको क्या करना है, हैंड सैनिटाइजर यूज करना है। ओके, एंड द नेक्स्ट थिंग, आप वॉश करोगे हैंड, जब बहुत ज्यादा नीडेड है तो आप क्या करोगे, वॉश करोगे हैंड्स, ठीक है। और अभी हमने क्या पढ़ा था, वी शुड कीप आर टीथ क्लीन, ब्रश करना है आपको टीथ को, राइट। और क्या करना है आपको, क्या है ये, दिस इज अ हैंडकरचीफ, आपको हैंडकरचीफ भी रखना है, ठीक है। आपको मास्क भी वेयर करना है एज इट एज वेल एज आपको एक हैंडकरचीफ भी रखना है अपने साथ, ठीक है। हैंडकरचीफ क्यों रखना है, ताकि क्या हो, आप जो भी स्नीजिंग करो वो किसी और के ऊपर या किसी और चीज के ऊपर ना जाए, उसके डर्ट और जर्म्स जो है वो उस किसी और भी चीज पर ना जाए। सो इन दिस पेज वी हैव लर्न दैट हाउ कैन वी कीप क्लीन आवर सेल्फ एंड सम हेल्दी हैबिट्स टू कीप क्लीन आवर सेल्फ। ओके, नाउ द नेक्स्ट वन इज comb your hair properly and keep it clean. What you have to do is you have to wash your hairs. You have to wash your hairs between 2 or 3 days. 2 or 3 din ke beech mein aapko apne hair ko wash karte rehna, aur wash karne ke baad ispe oiling bhi karni hai aapko, theek hai, oiling bhi karni hai aur inko comb bhi karna hai. Okay, so isse kya hoga ki aap apne jo head hai aapka usme germs nahi aayenge, usme koi bhi dirt nahi aayega. Now the next one is cut your nails properly. What you have to do is you have to cut your nails properly. Why? ऐसा क्यों बोलते हैं आपको कट करने को, जब आपके नेल्स बड़े हो जाते हैं ना, तो आप देखोगे उसमें कुछ ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है, राइट? तो वो ब्लैक ब्लैक क्या होता है, डर्ट होता है, और उसमें डर्ट में कौन अपना घर बनाता है, जर्म्स बनाते हैं अपने घर, राइट? तो आपको क्या करना है, आपको वॉश करते रहना है, ठीक है, सॉरी कट करते रहना है. क्या कट करना है आपको, आपके नेल्स को कट करना है. ओके, सो आपको अपने नेल्स को प्रॉपरली कट करना है, ठीक है. नाउ विल डू द लेट्स ट्राई टू. ओके, नाउ लेट्स ट्राई टू कलर द थिंग्स दैट हेल्प यू कीप योर बॉडी क्लीन. अब आप देखो यहाँ पे बहुत सारी आपको चीजें ड्रॉ करके दी हुई है, देयर आर सम ऑब्जेक्ट दैट कीप यू क्लीन. ओके, तो आपको क्या करना है, उनमें से कुछ चीजों को सेलेक्ट करना है, उनपे कलर करना है, दैट मेक्स यू क्लीन, दैट हेल्प्स यू टू मेक योरसेल्फ क्लीन, ठीक है. आपको ये करना है आपको, ठीक है. नाउ इसके बाद आपको क्या करना है, सर्कल द करेक्ट आंसर. व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू सर्कल द करेक्ट आंसर. ओके, देखो जैसे ये सेंटेंसेस लिखे हैं ना, तो कुछ वर्ड्स इसमें बोल्ड है और कुछ लाइट है, तो जो बोल्ड है उनमें से उनको सर्कल करना है आपको, ठीक है. नाउ वी शुड टेक अ बाथ डेली वंस इन 3 days. वी शुड मतलब हमें क्या करना चाहिए, हमें जो नहाना है वो हमें डेली करना चाहिए, या फिर हमको वंस इन थ्री डेज करना चाहिए, मतलब 3 दिन में एक बार नहाना चाहिए. डेली नहाना चाहिए ना हमको, तो यू हैव टू सर्कल द वर्ड डेली. ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट, दैट इज टीथ नीड टू बी ब्रश्ड sometimes or 3 times in a day. आपको क्या करना है, आपके जो टीथ हैं उनको ब्रश करना है, ठीक है, ब्रश करना है आपको कभी कभी, या फिर 3 times in a day, 3 बार ब्रश करना है आपको. तो आपको कभी कभी तो ब्रश करना नहीं है, आपको 3 times ब्रश करना है, राइट? तो आप क्या करोगे, यहाँ पे 3 times a day को सर्कल कर लोगे. ओके, नाउ कीपिंग लॉन्ग नेल्स इज हेल्दी और अनहेल्दी. आप अपने नेल्स को बिग बिग रखोगे, कट नहीं करोगे, लॉन्ग रखोगे उनको, तो फिर क्या होगा उनमें जर्म्स आ जाएंगे, डर्ट आ जाएगा, राइट? तो क्या बोला इसमें, कीपिंग लॉन्ग नेल इज हेल्दी और अनहेल्दी. आपको अपने नेल्स को लॉन्ग रखना हेल्दी एंड अनहेल्दी है, राइट? तो यू हैव टू सर्कल द वर्ड अनहेल्दी. ओके, नाउ नेक्स्ट, वी शुड वॉश आवर हैंड्स आफ्टर मील्स, बिफोर एंड आफ्टर मील्स. हमें जो अपने हैंड को वॉश करना है वो खाना खाने के बाद करना है, या फिर खाना खाने से पहले और बाद में करना है. तो हमें जो हैंड वॉश करने हैं वो हमें खाना खाने से पहले भी करने हैं और खाना खाने के बाद भी करने हैं, राइट? तो यू हैव टू सर्कल द होल. ओके, बिफोर एंड आफ्टर मील्स. ओके,
नाउ नेक्स्ट इज वी शुड वॉश आवर टॉवल्स आफ्टर एवरी 2 or 3 days और वंस अ मंथ. जो आप टॉवल यूज करते हो ना अपने आप को ड्राई करने के लिए, तो उस टॉवल को आपको 2 or 3 days में वॉश करना है, या फिर उस टॉवल को 1 महीने में वॉश करना है. 2 or 3 days में वॉश करना है, राइट? सो यू हैव टू सर्कल दिस एवरी 2 or 3 days. ठीक है, आपको क्या करना है, इस पे सर्कल करना है. नाउ इन दिस वीडियो वी हैव लर्न्ड अबाउट हाउ वी कैन कीप क्लीन आवर सेल्फ एंड व्हाट आर द हेल्दी हैबिट वी शुड फॉलो. ओके, सो दिस इज द टुडेज क्लास एंड वी विल लर्न समथिंग न्यू इन द नेक्स्ट क्लास. सो टिल देन बाय बाय एंड टेक केयर एंड थैंक यू.